देखिए आज क्या खिलाते हैं ये हमें। बट बंदर हमारा चावल लेके भाग गया भाई, वो पेड़ में बैठ के खा रहा है, हमें चिड़ा चिड़ा के खा रहा है गाइस। कुछ कहना चाहोगे आप? बंदर हमारा राइस लेके भाग गया गाइस यार। हम जंगल कैंपिंग कर रहे थे, वो देखिए अगर आपको दिख रहा हो तो, यू कैन सी। इधर से यार, यहाँ से एंगल इधर है। बस साहब कोई बात नहीं, अभी दिखाता हूँ आपको भी। दिख रहा है क्या आपको? वो देखो पेड़ में बैठ के चावल खा रहा वो है। देखो गाइस, भाई चावल लेके भाग गया यार हमारे। अब जंगल के बीच में हम दोबारा चावल कहाँ से लेंगे?